हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमांशु चौधरी। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किया कैरेंस के अंदर जो इंफोटेनमेंट सिस्टम आता है इसके बारे में। सबसे पहले आप इसकी की देखें तो ऐसी कुछ आपको इसमें की मिलती है। इसमें आपको लॉक, अनलॉक एंड होल्ड का बटन एंड बूट का बटन मिल जाता है। जैसे आप इस कार को लॉक करके होल्ड का बटन दबा के रखेंगे तो आपकी कार ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाती है। आप देख सकते हैं मैंने कुछ करा नहीं, बस ये कार आपकी स्टार्ट हो जाता है। अंदर एसी ऑन होगा तो एसी ऑन हो जाता है, पर आपका इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह कुछ स्टार्ट नहीं होता। अब इसको बंद कर देते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है स्टार्ट स्टॉप बटन। वन टच में आपका इंफोटेनमेंट सिस्टम स्टार्ट होता है, सेकंड टच में आपकी एमआईडी स्टार्ट हो जाती है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो ऐसा कुछ आपको इसमें डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जिसमें आपको यहाँ पे 3-4 सेटिंग्स भी मिल जाती हैं, कंपास वगैरह। अब बात करते हैं इसके बारे में। तो आपको इधर आप इधर ऐसे होम पे आएंगे तो आपको ऐसी कुछ इसकी लुक्स में जो काफ़ी बढ़िया सी लगती है। इसका टच भी काफ़ी अच्छा है। तो इसमें सेटिंग क्या क्या मिल जाते हैं, मैप, नेविगेशन, फ़ोन एंड फ़ोन प्रोजेक्टर, वॉइस डेमो एंड क्लाइमेट, व्हीकल स्टेट एंड रेडियो, मीडिया, किया कनेक्टिविटी एंड सेटिंग्स वगैरह आपको मिल जाती है। मैनुअल में आप क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हैं अपने फ़ोन से, और जो स्कैनर करने के बाद में आपकी जो सारी वो है इसमें आ जाता है, मतलब ऑटो नेटो एप्पल कारप्ले। एंड साथ ही में आप देख सकते हैं सेटिंग में इसकी व्हीकल सेटिंग्स में आपको ड्राइवर असिस्ट, क्लस्टर, क्लाइमेट, लाइट एंड डोर की सेटिंग मिल जाती है। तो ऐसी कुछ आपको इसमें सेटिंग मिल जाती है। अब मैं इसको साउंड सुनाने वाला हूँ। अगर आपको कुछ साउंड सुनना हो नॉन कॉपीराइट, वो आप मेरे इंस्टाग्राम पे आके सुन सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं फ़ोन कनेक्ट कर लेता हूँ। अपना फ़ोन आपको कनेक्ट करना है तो आप इधर होम पे जाके मीडिया, यहाँ पे आपको डिवाइस कनेक्टिविटी में जाना है। एंड डिवाइस कनेक्टिविटी Realme X7 अब इधर मेरा कनेक्ट हो चुका है पहले ही। अब मैं आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। होम पे जाके मीडिया, यहाँ से आपको आ भी सकता है ब्लूटूथ ऑडियो, एंड इसमें भी आ चुका है। The habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of me closely. I've made it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. तो कैसा लगा साउंड आपको आप बता सकते हैं कमेंट में करके। एंड नई नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना। थैंक यू सो मच।